नमस्कार स्वराज दुनिया या चॅनलवर आपले स्वागत आहे मुंबई मधील आय सी ए आर येथे एका कार्यक्रमात बोलताना देशाचे उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड यांनी शेतकऱ्यांच्या बाबतीत सरकारचं कसं दुर्लक्ष होत आहे याबाबत माननीय उपराष्ट्रपती यांनी सरकारचे कान टोचले इंडियन काउन्सिल ऑफ अग्रिकल्चर रिसर्च पुरे देश एक सो से ज्यादा संस्थाएं आहे कृषि के हर क्षेत्र को प्रभावित करने वाली आज किसान परेशान है पीड़ित है आंदोलित है यदि अगर संस्थाएं जीवंत होती योगदान करती ये हालात कभी नहीं आते शेतकऱ्यांनी दोन हजार अठरा साली स्वतःच्या मागण्यांबाबत जे आंदोलन केलं होतं त्या आंदोलनामध्ये स्वतः अण्णा हजारे पंजाबचे शेतकरी संघटनेचे अध्यक्ष जगजित सिंह डल्लेवाल हे सात दिवस उपोषणाला बसले होते त्यावेळी मध्य प्रदेशचे शिवकुमार डिग्गे शिवाजी खेडकर राष्ट्रीय समन्वय समितीचे सदस्य हे त्या आंदोलनाचे संचालन करत होते त्यावेळी सरकारने शेतकऱ्यांना जी काही आश्वासनं दिली होती त्या आश्वासनांच्या बाबतीत माननीय उपराष्ट्रपती स्पष्ट शब्दात बोलले और हमें सबको जानकारी होनी चाहिए कि क्या किसान से कोई वादा किया गया था माननीय कृषि मंत्री जी आपसे पहले जो कृषि मंत्री जी थे क्या उन्होंने लिखित में कोई वादा किया था यदि वादा किया था तो उसका क्या हुआ और वादा निभाने के लिए हम क्या कर रहे हैं गत वर्ष भी आंदोलन था इस वर्ष भी आंदोलन है भारता पंत संदेश या बाबत भारत के पंतप्रधान जगेश देता संगत उपराष्ट्रपति का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दुनिया को एक संदेश दिया कि मसला कितना ही बड़ा हो विवाद कितना ही गंभीर हो उसका समाधान बातचीत से है और विश्व स्तर पर कूटनीति से है हा संदेश पंतप्रधान जगाला देता आता मात्र पंतप्रधान कसे वागतात या बाबत उपराष्ट्रपति का पा। जब अपने बात करते हैं विकसित भारत की विकसित भारत का रास्ता किसान के दिल से निकलता है ये हमें कभी नहीं भूलना चाहिए किसान यदि अगर आज के दिन आंदोलित है उस आंदोलन का आकलन सीमित रूप से करना बहुत बड़ी गलतफहमी और भूल होगी जो किसान सड़क पर नहीं है वो भी आज के दिन चिंतित है आज के दिन परेशान है स्वतंत्र मिळाल्यापासून ते स्वतंत्र मिळण्याच्या अगोदर जसं इंग्रज फ्रेंच डच मुघल शेतकऱ्यांना लुटत होते कच्चा माल स्वस्तात घेऊन पक्का माल ग्राहकांच्या माती मारत होते जास्त भावाने कशासाठी तर ते लूट करायचे आणि आता सरकार जीएसटी ने लुटत आहे एकूनच सगली सरकार ही शतक ग्राहकों लूट करता अरे इस देश के अंदर लाल बहादुर शास्त्री जी ने क्यों कहा जय जवान जय किसान उस जय किसान के साथ हमारा रवैये वैसा ही होना चाहिए तो लाल बहादुर शास्त्री की कल्पना थी और उसके अंदर क्या जोड़ा गया माननीय अटल बिहारी वाजपेयी ने जय जवान जय किसान जय अनुसंधान शेक नेते जगजीत सिंह डल्लेवाल तीस दिवस हरियाणा पंजाब दिल्ली शंभू बॉर्डर वर आमरण उपोषण बसले सरकार लक्ष्य नहीं जगजीत सिंह तबियत चिंताजनक है चिंता या उपोषणाक सरकार ने तड़ने लक्ष दिल पाजे किसान हमारे शरीर का अंग है भारत माँ का दिल है किसान के आंसू आंखों से नहीं आते हैं वो आंसू को आंखों में समाता है और मेरी पीड़ा है कि किसान को किसान के हितैसी आज चुप है बोलने से कतराते हैं देश की कोई ताकत किसान की आवाज को कुंठित नहीं कर सकती त्यामुळं शेतकरी आणि ग्राहक यांनी एकत्र येऊन सरकारच्या विरोधात सत्याग्रह केला पाहिजे अशी चर्चा जनतेत आणि विविध शेतकरी संघटनेत आहे यावर आता तुम्हाला काय वाटते ते कमेंट करून नक्की कळवा व्हिडिओ आवडला असेल तर लाईक करा आणि स्वराज दुनिया या चॅनलवर नवीन असाल तर चॅनलला सबस्क्राईब करा धन्यवाद